फ्रेंड्स हाईवे पे आ चुका हूँ। तो हाईवे की जो कंडीशन है देखें, रोड्स की कितनी ख़राब है। स्नो पड़ रही है और रोड तो नज़र नहीं आ रहा, सब वाइट वाइट हुआ हुआ है, वाइट आउट। और इस तरह के वेदर में जो है बड़ा एहतियात करनी पड़ती है जी। कुछ लोग होते हैं स्पीडिंग करते हैं, लेकिन स्पीडिंग कॉस्ट यू मनी और स्पीडिंग इज़ नॉट गुड फॉर योर सेफ्टी। सेफ्टी पहले होनी चाहिए जी। तो मैं आराम से जा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास ट्रेलर भी नहीं है। विदाउट ट्रेलर जा रहा हूँ। आगे रास्ते में से मैंने एक एम्प्टी ट्रेलर बुक करना है, वॉलमार्ट कंपनी का ट्रेलर है वो। मैंने कहा ये व्यूज़ भी अपने साथ शेयर कर दूँ। ये ब्लॉग बन गई जी, स्नो का ब्लॉग बन गया एक किस्म का। अनएक्सपेक्टेड स्नो हुई, मुझे उम्मीद नहीं थी कि स्नो पड़ेगी, लेकिन सुबह से इस प्रोविंस के अंदर स्नो हो रही है।